हेलो दोस्तों, तो ये है हमारा आज का प्रोडक्ट यूनिवर्सल फ्लेक्सिबल 360 मोबाइल होल्डर। और इसे मैंने ख़रीदा है shopclues.com से और ये है इसका इनवॉइस। तो चलिए देखते हैं कि यहाँ पर क्या लिखा है। आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर लिखा है यूनिवर्सल फ्लेक्सिबल 360 कार एंड होम मोबाइल फ़ोन होल्डर स्नैक स्टाइल स्टैंड। आप देख सकते हैं दोस्तों, और इसका प्राइस है 199 रुपीज़। आप देख सकते हैं। तो अगर आपको इसे ख़रीदना है तो मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे इसका लिंक दे दूंगा, तो आप वहां से जाके इसे ख़रीद सकते हैं। तो चलिए बिना वक्त गवाए इसे अब हम खोल लेते हैं। तो चलिए इसे हम साइड पे रख देते हैं। तो ये है क्लिप और इस पे कुछ फोम जैसा कुछ है जिससे आपकी मोबाइल को ग्रिप मिलता है, यानी कि पकड़ मिलता है। ये देखिए दोस्तों, ये मोबाइल आसानी से ये क्लिप से गिरेगा नहीं। आप देख सकते हैं, मैं इस मोबाइल को हिला रहा हूँ फिर भी ये नहीं गिर रहा। और ये बहुत ही टाइट है और ये मेटल से बना हुआ है और ये प्लास्टिक का है, ये भी प्लास्टिक का है और ये भी प्लास्टिक का है। और ये बहुत ही टाइट है, लेकिन ये बहुत ही लंबा है और फ्लेक्सिबल है। तो आपको क्या करना है कि आपको इसे ऐसे अंदर डालना है और इसे ऐसे अंदर डालना है। और एक बात मैं यहाँ पर कह देता हूँ दोस्तों, आप यहाँ पर ज़्यादा फोर्स मत कीजिए क्योंकि ये पार्ट बहुत ही मतलब सॉफ्ट है। तो ये अगर आप यहाँ पर ज़्यादा फोर्स देंगे तो ये टूट सकता है। तो आराम से इसे टाइट कीजिए। ये देखिए, अब ये यूज़ करने के लिए रेडी हो चुका है। तो अब आप इसमें अपना फ़ोन ऐसे लगा के आप वीडियो देख सकते हैं या फिर अपना वीडियो शूट कर सकते हैं या मूवी देख सकते हैं दोस्तों। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि आप इस पे फ़ोन कैसे लगाएंगे। तो दोस्तों आप अपने मोबाइल को ऐसे लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों, ऐसे लगा सकते हैं या फिर ऐसे लगा सकते हैं दोस्तों। तो अगर आप एक नया यूट्यूबर हैं और आपको अनबॉक्सिंग या इस जैसा कुछ वीडियो बनाना है तो आप इससे अनबॉक्सिंग भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर अपना प्रोडक्ट रख सकते हैं और ऐसे अपना अनबॉक्सिंग वीडियो शूट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इससे मेरे चैनल का ग्रोथ होगा और मैं आपके लिए नया नया वीडियो लाता रहूँगा। तो आज के लिए इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।